नमस्ते दोस्तों, रामगढ़ टेक में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ईस्टर्न रेलवे की तरफ से एक वैकेंसी निकाली गई है, एक बहाली निकाली गई है और इसमें कौन लोग भाग ले सकते हैं। दोस्तों कितनी क्वालिफिकेशन मांगी है, कितनी फ़ीस मांगेगी और एज लिमिट इसका क्या होगा, वो सारा डिटेल आपको बताएंगे। बिना स्किप की वीडियो पूरा देखिए दोस्तों। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रोज़ाना मैं यहाँ पर एक नए वीडियो अपलोड करता हूँ वैकेंसी के, तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मेरा नाम है शाकिब और आप देख रहे हैं रामगढ़ टेक। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन पर क्लिक करें और बेल का आइकन ऑन करें, ताकि जो भी वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंच सके। जैसा आप देख सकते हैं ईस्टर्न रेलवे ने इस वैकेंसी को निकाला, जिसमें पोस्ट नेम यहाँ पर आपको बता देते हैं स्पोर्ट्स कोटा। पोस्ट नेम यहाँ पर स्पोर्ट्स कोटा बताया जा रहा है। चलिए इसका डेट आपको बताते हैं। डेट यहाँ पर एप्लीकेशन आरंभ की तिथि यहाँ पर बताई जा रही है 23/9/2017। 23/9/2017 से इसे स्टार्ट किया गया है और इसका लास्ट सबमिट एप्लीकेशन जो है यहाँ पर आपको बताया जा रहा है 23/10/2017। 23/10/2017 तक इसे बताया जा रहा है। 23/9/2017 से 23/10/2017 तक इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका पोस्टिंग लोकेशन जो होगा कलकत्ता वेस्ट बंगाल आपको यहाँ पर पदस्थ किया जाएगा, अगर आप इसका नौकरी पा लेते हैं तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस हम बताएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर जनरल ओबीसी को 500 रुपया देना होगा और ST SC एक्स सर्विसमैन PWD वुमेन को यहाँ पर 250 रुपया देना है। दोस्तों आपको बता देते हैं ये ऑनलाइन पेमेंट नहीं होगा, आपको IPO लेना होगा, यानी इंडियन पोस्टल ऑर्डर जो पोस्ट ऑफिस द्वारा मिलता है वो लेकर आपको इसे ड्राफ्ट द्वारा जमा करना होगा। और इसमें एज लिमिट बताया जा रहा है आपको 25 साल। 1/1/2018 में 25 साल होना अनिवार्य है, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट नेम यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स कोटा है। इसमें टोटल पोस्ट यहाँ बताया जा रहा है 21, जिसमें कैटेगरी 1 में 1 से 5 बताया जा रहा है, कैटेगरी 2 में 16 बताया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन जो मांगी गई है आपको 12 मांगी गई है, जिसमें आपको कैटेगरी 2 में आपको यहाँ पर 12 मांगा जा रहा है। दोस्तों यहाँ वेतन की बात करें तो 5,200 से 20,200 तक यहाँ पर ग्रेड पे देने की बात की जा रही है। चलिए अब दोस्तों आपको हम यहाँ पर बताते हैं इसे अप्लाई किस तरह करना है। अप्लाई करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको फॉर्म भरना होगा और आपको जितना भी डॉक्यूमेंट लगाइएगा आपको सेल्फ अटेस्टेड करके, और आपका जो स्पोर्ट्स का जो आपका होगा कोर्स का सर्टिफिकेट उसको भी सेल्फ अटेस्टेड करके आपको यहाँ पर आपको पोस्ट करना होगा। जो आपको एड्रेस हम यहाँ पर बता देते हैं, ईस्टर्न रेलवे हेडक्वार्टर, ईस्टर्न रेलवे स्पोर्ट एसोसिएशन ERSA ऑफिस, 17 नेताजी सुभाष चंद्र रोड, प्लेस कोलकाता। आपको इस एड्रेस पे 23/10/2017 तक आपको पोस्ट करना होगा। मैं सारा डिटेल इसका अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ भी आपको फॉर्म का भी लिंक मैं दे दूँगा, आप फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए और उसमें सारा डिटेल रहेगा, क्या क्या आपको देना है, कौन से सर्टिफिकेट लगेंगे और अटेस्टेड कौन चीज़ करना है, वो सारा डिटेल मैं दे दूँगा। आप वहाँ से पढ़ के समझ के आप इसे पोस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो में अगर कुछ समझ नहीं आया तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में सवाल कीजिएगा, मैं ज़रूर जवाब दूँगा। और आप मेरे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में एक बेल का आइकन आता है उसको ऑन कर दीजिए, ताकि आपको रोज़ाना नोटिफिकेशन मिल सके यहाँ पर वीडियो अपलोड होते ही। तो चलिए अब मुझे इजाज़त दीजिए, कल फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा दोस्तों अपना। टेक केयर, बाय।